हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल फूड एंड मोर। आज हम बनाएंगे किंगफिश तवा फ्राई। किंगफिश को अलग अलग नामों से जाना जाता है, जैसे सुरमई, अंजल, नेमीन इत्यादि। तवा फ्राई बनाने से पहले जानेंगे फिश को बाजार से खरीदते समय क्या ध्यान में रखना चाहिए। आंखें क्लियर और ब्राइट होने चाहिए, गिल्स लाल रंग के होने चाहिए, मछली को दबाने में अंदर को ना दबे तो समझ लेना चाहिए मछली ताज़ी है। अभी जानेंगे हेल्थ बेनिफिट्स। सुरमई के न्यूट्रिशनल वैल्यूज हार्ट हेल्दी रखने में मदद करता है, आंखों और त्वचा के लिए अच्छा है, ब्रेन पावर को बढ़ाता है। इधर हमने बाजार से फ्रेश सुरमई खरीद के लाए हैं और उसके मीडियम साइज पीसेस बनाए हैं। इसे क्लीन करके अच्छे से वॉश करके रख दिया है। एक टीस्पून हल्दी, और 1 टेबलस्पून नमक डाल के अच्छे से मिक्स करेंगे। और फिर वॉश करके साइड में रखेंगे। मैरिनेट करने के लिए मसाला बनाएंगे। मसाला में क्या क्या इंग्रेडिएंट्स जाएगा देखेंगे। वन टेबलस्पून कोकोनट ऑयल, 1 टेबलस्पून बेसन, 1 टेबलस्पून चावल का आटा, 2 टेबलस्पून tamarind pulp, 2.5 टेबलस्पून चिल्ली पाउडर, 2 टेबलस्पून जिंजर गार्लिक पेस्ट, 1 टीस्पून टर्मरिक पाउडर and salt as per taste. एक वेसल में सब इंग्रेडिएंट्स डालेंगे। थोड़ा पानी डाल के अच्छे से मिक्स करेंगे। अभी एक एक फिश पीस को अच्छी तरह से मसाला लगाएंगे।
1 घंटा रेस्ट करने रखते हैं। फ्राई करने के लिए एक पैन में 2 टेबलस्पून कोकोनट ऑयल डालेंगे। गरम तेल में फिश पीसेस को डालेंगे। लो फ्लेम में गैस रखना है। ऊपर थोड़ा कड़ी पत्ता डालेंगे। कड़ी पत्ता डालने से फिश को अच्छा फ्लेवर आएगा। अभी हमें फिश को पलटना है। लो फ्लेम में ही पकाना है। Way shallow fry other pieces. इंग्रेडिएंट्स एक बार फिर से देखेंगे। अभी सुरमई तवा फ्राई सर्व करने रेडी है। अगर आपको फिश क्रिस्पी चाहिए तो उसे तवा पर थोड़ी देर और फ्राई कीजिए। मैंने इधर फिश को क्रिस्पी नहीं बनाया है, थोड़ा सॉफ्ट रखा है। इससे फिश जूसी रहता है और मसाला का स्वाद भी खाते वक्त मिलता है। आप ये रेसिपी ज़रूर ट्राई कीजिए। धन्यवाद।